सुदूर घने जंगल में, जहां ऊंचे ऊंचे पेड़ आकाश से बातें करते थे और नदियां मधुर संगीत गाती थीं, वहां हर साल होली का त्योहार धूमधाम से मनाया जाता था। इस बार की होली कुछ खास थी, क्योंकि जंगल के सबसे बुजुर्ग और समझदार हाथी राजा दादा ने घोषणा की थी कि इस साल होली में एक जादू छुपा है। जंगल के सभी जानवर जिज्ञासा से भर गए। तोता चीकू, बंदर मंटू मोर रानी, खरगोश छुटकी और बाघ शेरू सभी पुरानी पीपल के पेड़ के पास इकट्ठा हो गए। राजा दादा ने मुस्कुराते हुए कहा, इस बार होली के रंगों में एक खास शक्ति होगी। जो भी इन रंगों को लगवाएगा, उसकी कोई एक इच्छा पूरी होगी। इतना सुनते ही सब जानवर खुशी से उछल पड़े। बंदर मंटू ने तुरंत लाल रंग की पिचकारी उठाई और शेरू पर डाल दी। अचानक शेरू की गरज और भी जोरदार हो गई और वह पूरे जंगल में सबसे ताकतवर महसूस करने लगा। तोते चीकू ने नीला रंग उड़ाया और पलक झपकते ही वह इतनी तेज उड़ने लगा कि बादलों को छू लिया। छुटकी, जो हमेशा डरपोक रहती थी, एक कोने में सहमी खड़ी थी। मोर रानी ने उसे देखा और मुस्कुराते हुए गुलाबी रंग उसके ऊपर उड़ा दिया। छुटकी के अंदर अचानक एक अजीब सी हिम्मत आ गई। उसने जोर से किलकारी मारी और जंगल के बीच जाकर ऊंची आवाज में बोल उठी, अब मैं किसी से नहीं डरूंगी। पूरा जंगल रंगों से चमक उठा। पेड़, झाड़ियां, फूल सब इंद्रधनुष की तरह दिखने लगे। नदी में तैरते कछुए भी रंग बिरंगे हो गए और मजे से होली खेलने लगे। चारों तरफ हंसी खुशी का माहौल था। जब रात हुई तो आसमान में चांद भी मुस्कुरा रहा था। जंगल के सभी जानवर एक दूसरे को देखकर हंस रहे थे, क्योंकि हर कोई अनोखे और जादुई रंगों में रंग चुका था। उस दिन के बाद जंगल में होली सिर्फ एक त्योहार नहीं रही, बल्कि एक जादू बन गई, जहां रंगों के साथ साथ खुशियां भी बरसती थीं और हर दिल में कोई न कोई नई रोशनी जल उठती थी।